बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों आपके अपने यूट्यूब चैनल GM पंजाब ट्रैक्टर में आपको खुशामदीद। दोस्तों आपके लिए लाया हूँ जी बेलारस 510 ट्रैक्टर फॉर सेल। मॉडल है जी 2014। मुकम्मल ट्रैक्टर 15 आने है जी, 2014 मॉडल है। इंजन ट्रैक्टर का चेक कर लें जी, 16 आने इंजन है माशाल्लाह इसका। आप देख सकते हैं इसकी कंडीशन। बिल्कुल साफ़ सुथरा ट्रैक्टर है माशाल्लाह जी। ये आगे वाले टायर चेक कर लें जी, बिल्कुल 16 आने टायर हैं आगे वाले। ये रिम वगैरह भी देख सकते हैं आप। बेहतरीन VIP छत लगी हुई है और फ्रंट शीशा भी लगा हुआ है इसका। ये ड्राइवर सीट भी देख सकते हैं आप जी। ये केबन शीशा अंदर से भी देख लें जी। इसी तरह पिछले टायर की बात करें तो पिछला टायर जो है तकरीबन 12 आने टायर है जी पिछले। आप देख सकते हैं पिछले टायर जो हैं 12 आने टायर हैं पिछले। इसी तरह जी बैक साइड चेक करें तो हुक है जी, इसके साथ बेहतरीन हुक लगी हुई है और नंबर जो है बहावलपुर का लगा हुआ है। ये देख सकते हैं आप। इस साइड से भी आप चेक कर सकते हैं। मॉडल है जी 2014। 2018 में नंबर लगा है, बहावलपुर का नंबर लगा हुआ है जी। मुकम्मल ट्रैक्टर जो है 15 आने खड़ा है। पिछले टायर जो हैं तकरीबन 12 आने हैं, अगले टायर जो हैं 16 आने हैं। बम्पर भी माशाल्लाह अच्छा लगा हुआ है, आप देख सकते हैं। देखें जी माशाल्लाह बहुत प्यारा ट्रैक्टर है। इस साइड से भी आप चेक कर सकते हैं, दीवार के साथ लगा हुआ है। दिखा देता हूँ ये इंजन वगैरह देखो। कोई दोस्त लेना चाहे तो वो रब्ता कर सकता है। रब्ता नंबर आपकी स्क्रीन पर है जी। मॉडल है जी 2014। मुकम्मल ट्रैक्टर 15 आने हैं जी, अगले टायर 16 आने, पिछले टायर 12 आने। बम्पर और हुक लगी हुई है, केबन शीशा भी लगा हुआ है, छत बहुत मजबूत लगी हुई है और इंजन जो है ट्रैक्टर का माशाल्लाह मुकम्मल 16 आने इंजन खड़ा है, अनटच इंजन है। रब्ता नंबर आपकी स्क्रीन पर है। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो जल्दी से इसको सब्सक्राइब कर दें और साथ में दिए हुए बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। और अगर आप भी कोई ट्रैक्टर या कोई एग्रीकल्चर रिलेटेड चीज़ बेचना चाहते हैं तो मेरे व्हाट्सएप नंबर पर रब्ता कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर है जी 0301 791 0421। ट्रैक्टर की डिमांड है जी 17,25,000 रुपया। 17,25,000 डिमांड है।